धनंजय सिंह कफ सिरप केस एक हालिया विवादास्पद मामला है जिसमें पूर्व सांसद धनंजय सिंह का नाम जोड़ा गया है। यह उत्तर प्रदेश में कोडीन युक्त कफ सिरप की तस्करी से जुड़ा है। उनके पक्ष में तर्क देते हुए यह विश्लेषण प्रस्तुत है। मामले का पृष्ठभूमि उत्तर प्रदेश में कफ सिरप तस्करी का रैकेट 2025 में एसटीएफ द्वारा उजागर हुआ, जिसमें वाराणसी से जुड़े आरोपी शुभम जायसवाल जैसे नाम सामने आए। धनंजय सिंह के साथ उनकी कुछ पुरानी तस्वीरें वायरल हुईं, लेकिन सिंह ने इन्हें सामान्य परिचय बताया। उन्होंने खुद सीबीआई जांच की मांग की, जो निर्दोष व्यक्ति की निशानी है। धनंजय सिंह के पक्ष में मुख्य तर्क कोई प्रत्यक्ष सबूत नहीं, पुलिस ने सिंह के खिलाफ कोई ठोस प्रमाण नहीं पेश किया, केवल फोटो और राजनीतिक आरोप हैं। एसटीएफ जांच में उनका नाम मुख्य आरोपी सूची में नहीं। राजनीतिक साजिश। एसपी नेता अखिलेश यादव ने कोडीन भैया जैसे टिप्पणी किए, जो चुनावी बदले की ओर इशारा करते हैं। जेडीयू नेता सिंह ने इसे गंभीर मुद्दों पर असंवेदनशील बताया। आरोपी का बयान। एक आरोपी ने दावा किया कि उसे फंसाया जा रहा है ताकि सिंह को बचाया जाए, जो उल्टा सिंह की निर्दोषता साबित करता है। कानूनी स्थिति। हाई कोर्ट ने हाल ही में सिंह को एक अन्य मामले में झटका दिया, लेकिन कफ सिरप केस में कोई गिरफ्तारी या चार्जशीट नहीं। सिंह ने इंटरव्यू में कहा कि वे मुकदमों का सामना करेंगे और जांच का स्वागत करते हैं। यह उनकी पारदर्शिता दर्शाता है। मामले की पूरी पृष्ठभूमि। उत्तर प्रदेश एसटीएफ ने नवंबर 2025 में 100 करोड़ रुपए के कोडीन युक्त कफ सिरप तस्करी रैकेट का पर्दाफाश किया, जिसमें शुभम जायसवाल, अमित सिंह टाटा जैसे आरोपी गिरफ्तार हुए। वाराणसी जौनपुर क्षेत्र से जुड़े इस नेटवर्क में नेपाल, बांग्लादेश तक सप्लाई थी। धनंजय सिंह का नाम केवल पुरानी फोटो और वीडियो से जोड़ा गया, लेकिन एसटीएफ ने उन्हें आरोपी नहीं बनाया। उन्होंने फेसबुक पोस्ट में सफाई दी कि विरोधी बदनाम कर रहे हैं। धनंजय सिंह के पक्ष में कानूनी तर्क। सबूतों की कमी। केवल तस्वीरें हैं, कोई वित्तीय लेनदेन, कॉल रिकॉर्ड या प्रत्यक्ष गवाही नहीं। एसटीएफ जांच में सिंह का नाम एफआईआर में नहीं। परिचितता। सामान्य। आरोपी आलोक सिंह को वे पहले जानते थे, लेकिन व्यापारिक संबंध नहीं। आलोक की गिरफ्तारी के बाद वीडियो वायरल हुए, जो पुराने हैं। सीबीआई जांच मांग। निर्दोष व्यक्ति ही निष्पक्ष जांच चाहता है। उन्होंने पीएम मोदी और सीएम योगी को पत्र लिखा। राजनीतिक साजिश का विश्लेषण। अखिलेश यादव ने कोडीन भैया कहा, जो चुनावी बदले का संकेत। जेडीयू नेता सिंह ने इसे असंवेदनशील बताया। आरोपी ने दावा किया कि उसे फंसाया जा रहा ताकि बड़े नाम बचें। अन्य एमएलए सुशील सिंह भी इससे जुड़े, लेकिन राजनीतिक लाभ के लिए नाम जोड़े जा रहे। हाई कोर्ट ने अन्य मामले में झटका दिया, लेकिन कफ सिरप केस में कोई कार्रवाई नहीं। जांच की कमजोरियां ने शुभम जायसवाल के पिता को गिरफ्तार किया, लेकिन हवाला, शेल कंपनियों पर फोकस। फर्जी बिल से तस्करी हुई, सिंह से कोई लिंक नहीं साबित। अमिताभ ठाकुर जैसे ने आरोप लगाए, लेकिन बिना प्रमाण। सिंह ने इंटरव्यू में कहा कि गवाह मुकर जाते हैं, जांच पारदर्शी हो। धनंजय सिंह की सफाई। आलोक सिंह से संबंध। बचपन का परिचित, एसटीएफ सिपाही था। बड़ा भाई दोस्त, कोई व्यापारिक लिंक नहीं। शुभम जायसवाल। आलोक ने मिलवाया, 1 से 2 बार मुलाकात। सिंह ने कहा, मैं उन्हें ठीक से जानता भी नहीं। अमित टाटा। वकील शशिकांत राय के जूनियर, कोर्ट मामलों में मिलते। दोस्ती से इनकार। सिंह ने स्पष्ट कहा, परिचितता का मतलब अपराध में साझेदारी नहीं। आरोपी उन्हें गार्जियन कहें, उनकी मर्जी। राजनीतिक कोण। अखिलेश यादव का कोडीन भैया तंज। चुनावी साजिश। सिंह ने जेडीयू के तौर पर निंदा की। उन्होंने पीएमसीएम को पत्र लिख सीबीआई मांगी, जो निर्दोष की निशानी।
एड ने आलोक के घर छापा मारा, सिंह पर नहीं। एसपी चीफ ने सरकार पर आरोप लगाए, लेकिन सिंह निर्दोष। कानूनी मजबूती कोई गिरफ्तारी, संपत्ति जब्ती या गवाह नहीं। हाई कोर्ट ने अन्य केस में अपील खारिज की, लेकिन इस केस में कोई कार्रवाई नहीं। सिंह ने कहा, गवाह मुकर जाते हैं, निष्पक्ष जांच जरूरी। एसटीएफ फोकस हवाला शेल कंपनियों पर, सिंह से लिंक नहीं। क्यों निर्दोष पुरानी फोटो वायरल कर बदनामी। सिंह ने सभी आरोप खारिजे, मुकदमों को तैयार। सीबीआई ही सफाई देगी। यह राजनीतिक हथियार ज्यादा। धनंजय सिंह कफ सिरप केस की नवीनतम अपडेट्स। दिसंबर 2025 से साफ है कि कोई नया सबूत उनके खिलाफ नहीं आया। एड जांच जारी है, लेकिन राजनीतिक आरोप ही प्रमुख हैं। नवीनतम एसटीएफ जांच स्थिति ने 100 करोड़ के रैकेट में शुभम जायसवाल के पिता भोला प्रसाद को गिरफ्तार किया, लेकिन धनंजय सिंह पर कोई कार्रवाई नहीं। एड ने मनी लॉन्ड्रिंग प्रोब शुरू की। हवाला शेल फर्म्स, दुबई पटाया ट्रिप्स पर फोकस। सिंह का नाम एफआईआर या एड नोटिस में अनुपस्थित। सीएम योगी ने विपक्ष पर निशाना साधा, लेकिन सिंह निर्दोष बने हुए। राजनीतिक साजिश के नए प्रमाण। अखिलेश का तंज। 17 दिसंबर को कोडीन भैया कहा, जिस पर सिंह ने जेडीयू नेता के तौर पर कड़ी प्रतिक्रिया दी। गंभीर मुद्दों पर मजाक न करें। एसपी चीफ का आरोप। दिसंबर के 19 से 20 को सरकार पर संरक्षण का इल्जाम लगाया, लेकिन बीजेपी सहयोगी सिंह को निशाना बनाने में विफल। अमिताभ ठाकुर का दावा। पूर्व आईपीएस ने कहा, मुझे फंसाया जा रहा ताकि धनंजय सिंह बचें, जो उल्टा सिंह की निर्दोषता साबित करता। धनंजय सिंह की मजबूत सफाई। सिंह ने दोहराया, आरोपियों से पुरानी परिचितता, सामान्य अपराध में कोई भूमिका नहीं। पीएमसीएम को पत्र। सीबीआई मांगने से उनकी पारदर्शिता सिद्ध। कोई संपत्ति जब्ती या गवाह नहीं। अन्य केस। गैंगस्टर एक्ट में हाईकोर्ट ने अपील खारिज की, लेकिन कफ सिरप से असंबंधित। उनके पक्ष में तर्क और मजबूत हो गए।